नमस्कार जी, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, मेरे पास ये एक स्प्लेंडर प्लस BS6 आई है जिसके अंदर एक साउंड आ रहा है। मैं आपको इसे कंडीशन दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं, ये एक FI बाइक है और इसके अंदर एक साउंड आ रहा है। तो वो साउंड ही जो है इसकी मेन प्रॉब्लम है। तो ये बाइक जो थी पहले एजेंसी में दिखाई गई, एजेंसी के बाद जब इसने 2 बार टेस्टिंग कराया उसके बाद मेरे पास पहुंची। चलिए दोस्तों, आवाज़ को सुनिए, आप पहचान पाते हैं या नहीं। यदि आप एक अच्छे स्पेशलिस्ट हैं तो आपने आवाज़ को पहचान लिया होगा। आवाज़ आती है इस बाइक के अंदर, जैसे हम लेकर चलते हैं, जब ये बाइक जो है 30-40 की स्पीड होती है, आवाज़ इस तरह की आती है, टिक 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 टिक, कुछ इस तरह की साउंड आती है। चलिए अब मैं आपको 10 बार, बिल्कुल 10 बार उस साउंड को रिपीट करके सुनाऊंगा। ध्यान से सुनिए, कभी नहीं भूलेंगे उस साउंड को। तो दोस्तों, आपने उस साउंड को सुन लिया होगा। यहाँ पर भी अब ध्यान दीजिए। तो दोस्तों, बाइक देखिए, बाइक केवल 419 किलोमीटर चली है, ठीक है, और बाइक के अंदर ये प्रॉब्लम आ चुकी है। 2 बार बाइक ने इसको टेस्टिंग करा दिया एजेंसी में, लेकिन एजेंसी में जो था उनकी समझ में नहीं आया। उन्होंने पहले मीटर को खोला, शायद ये मीटर की साउंड हो, लेकिन वहाँ से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। फिर उन्होंने बोला कि शायद ये जो साउंड आ रही है वो हेडलाइट के अंदर से आ रही है। फिर उन्होंने हेडलाइट को भी इसकी चेक किया एजेंसी के अंदर, तो वहाँ भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। उनको ये नहीं पता लगा ये साउंड किस चीज़ की आ रही है, क्योंकि जब तक आपको ये पता ही नहीं लगेगा साउंड किस चीज़ की है, तब तक आप उस फॉल्ट को निकाल ही नहीं पाओगे। तो मैंने ये वीडियो अपने जो मैकेनिक भाई हैं उनके लिए ख़ास तौर पे बनाया है, क्योंकि जो BS6 बाइकें हैं उनके अंदर आहिस्ता आहिस्ता कुछ ना कुछ फॉल्ट जो हैं वो आने स्टार्ट हुए हैं, और जैसे जैसे इनके अंदर फॉल्ट आएंगे मैं आपको समय समय पर अपडेट देता रहूँगा। तो इसके अंदर जो साउंड आ रही है, अब उसकी बात करते हैं। वो साउंड इस बाइक के अंदर कहाँ से आ रही है। सबसे पहले जो है, आपको इसकी जो बाइक की सीट है, पैनल है, उसको डिस्कनेक्ट कर देना है, और उसके बाद यहाँ पर जो इसका फ्यूल गेज का जैक है उसको भी डिस्कनेक्ट कर देना है, और प्यार से इसका जो फ्यूल टैंक है उसको उतार देना है। क्योंकि जो साउंड आ रही है, यदि आपने ध्यान से सुना होगा, तो जो साउंड है वो आगे की तरफ से आ रही है। ये कोई जो है साउंड पीछे की तरफ से नहीं है। तो इस तरह से हमने जो इसका फ्यूल पंप है उसका जैक भी डिस्कनेक्ट कर दिया। ये थोड़ा आप ध्यान से खोलें। कई बार जो होता है जल्दबाजी में इसका जो इंजेक्टर पे लगा पाइप है वो टूटने का खतरा रहता है, और उसके साथ इंजेक्टर भी टूट जाता है, जो आपको थोड़ा नुकसान कर सकता है आपका। तो देखिए दोस्तों, ये जो साउंड आ रही है ना, वो मैं आपको बताता हूँ साउंड किस चीज़ की आ रही है। तो फ्रेंड्स, वो जो आप साउंड सुन रहे थे वो इस सेंसर की आ रही है, ठीक है, इसको हम इवैप बोल देते हैं। तो वो जो साउंड आपने सुनी वो इस सेंसर की आ रही थी। हमने इसकी साउंड चेक करने के लिए इसका जो एक कपलर लगा है उसको डिस्कनेक्ट कर दिया, ठीक है, साउंड बंद हो गई। लेकिन हमने ज़्यादा छेड़खानी नहीं की, क्योंकि मैं चाहता तो इसको मैनुअली कर सकता था। अब इसको जैसे मैंने कपलर को निकाला, इसके जो FI लाइट है, माल फंक्शन लाइट, वो जल जाएगी, लेकिन हम इसको मैनुअली हैक कर सकते हैं, ठीक है, उससे मैं इसको ठीक कर सकता था। लेकिन मैंने उसको जो था भाई को एडवाइस दिया जिसकी ये बाइक है, कि भाई आप इसको वारंटी के अंदर चेंज कराइए, क्योंकि बाइक अभी वारंटी में है, अभी केवल 419 किलोमीटर चली है, तो आप इसको वारंटी के अंदर चेंज करा सकते हैं। यदि भविष्य में जब ये बाइक वारंटी के अंदर से बाहर निकल जाएगी और ये फॉल्ट आने स्टार्ट होंगे, तो मैं आपको इसको मैनुअली ठीक करके दिखा दूंगा। इसको मैनुअली कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही लेते हैं अलविदा। यदि आपको ये वीडियो लगा हो अच्छा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय फ्रेंड्स।